गन है ना, वो अभी मुझे बहुत पसंद है। अब दिखाता हूँ, आ जाओ सालो। इन लोग को लगता है कि इन लोग से पावरफुल कोई नहीं है, लेकिन लोग कैसे बताऊं कि मेरे सामने जो आएगा उसको। हाँ तू आ साले, इसको मैं कच्चा फाड़ दूंगा, इसकी इतनी ठोक करूंगा ना। ऐसे धांसू गेम देखने तो लो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। थैंक यू।